तो दोस्तों ये है ब्रांड न्यू Realme 7 जो कि अवेलेबल हो जाता है 6 GB रैम 128 GB इंटरनल स्टोरेज के साथ। दोस्तों जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। और अगर देखा जाए इसके प्रोसेसर में तो आपको इसमें मीडियाटेक हीलियो G95 जो कि जब गेमिंग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त प्रोसेसर है वो आपको देखने मिल जाएगा। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया बस कुछ ही दिनों में आने वाला है, तो उसके लिए बढ़िया मोबाइल है। और जैसे कि देख सकते हैं आप ये एडोप्टर दिया हुआ है, बाकी जो केबल है वो गायब है। तो दोस्तों ये केबल कहाँ गई कमेंट में ज़रूर बताएं। जैसे कि आप देख सकते एडोप्टर दिया हुआ था और ये देखिए पूरा सामान